हाँ जी दोस्तों, स्वागत है तुहाडा हैल्थी वाइट चैनल से। अज तुहाडे नाल असीं सांझी करांगे हांडी चिकन। जो समग्री अज असीं पावांगे तुहाडे नालों नाल सांझी करते जावांगे। हाँ जी, साडे कोल 1 किलो चिकन हैगा ते तकरीबन असीं अद्धा किलो प्याज इहदे विच पाए हैगे। उस तो बाद साडे कोल खड़े मसालिਆਂ ਦਾ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪਾਊਡਰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी और होर कई 1-2 चीज़ां असीं मिक्स कीतियां। उस तो बाद असीं साबत धनिया लिया, जिसनूं हत्थां नाल क्रश किया होया। उस तो बाद असीं 4 टमाटर लए हैगे, इहनूं बिल्कुल इहदी प्यूरी बना ली है। और उस तो बाद अदरक लसन ते विच लाल साबत मिर्चां असीं ऐड कीतियां गईयां और इहदा पेस्ट एक वधिया बना लिया हैगा। हाँ जी दोस्तों, तकरीबन असीं 2 कड़छियां इहदे विच मस्टर्ड ऑयल पावांगे। तुसीं इहदे विच कोई तेल वगैरह या कोई घिओ वगैरह भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन असीं सरों दे तेल नाल ही ये बनावांगे। इसनूं असीं चंगी तरह हिलावांगे ताकि ये हांडी दे विच चंगी तरह तेल लग सके सारी साइडां ते। इस तो बाद असीं 1 चमचा देसी घिओ दा पावांगे। हाँ जी, असीं हुण इस तो बाद पाउणे आ प्याज। प्याज नूं चंगी तरह गोल्डन ब्राउन कर लांगे। प्याज नूं आपां गोल्डन ब्राउन होण तक भुनांगे। हुण असीं इहदे विच ऐड करांगे अदरक लसन ते लाल मिर्च दा पेस्ट। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ जो खड़े मसालों का एक पाउडर तैयार किया सी वो मिक्स कर देंगे।